મહારાષ્ટ્ર સરકાર દ્વારા હોમ ટ્યુશન અને કોચિંગ ક્લાસીસ દ્વારા વસૂલાતી ટોચિંગ ફીને નિયંત્રણમાં લાવવા માટે કાયદો બનાવવાની તૈયારી ચાલી રહી છે. જો કે મોટે ભાગે સરકારી કે ખાનગી સ્કૂલોમાં પૂરતું ધ્યાન ન અપાતું હોવાને લીધે સારા માર્ક્સ મેળવવા ટ્યુશન કોચિંગ ક્લાસ પર આધાર રાખવો પડે છે. આથી સરકાર કે પ્રાઇવેટ સ્કૂલના સંચાલકો જો શિક્ષણ પર પૂરતું ધ્યાન આપે તો ક્લાસીસ આપોઆપ નિયંત્રણમાં આવી જાય. ડ્રાફ્ટમાં અનેક ત્રુટીઓ હોવાને લીધે આ કાયદાથી કોઈને ફાયદો ન થવાનો હોમ ટ્યુશન કોચિંગ ક્લાસ ચાલકોનો મત. અબ ગવર્મેન્ટને જો ડ્રાફ્ટ લાયા હૈ ટુ રેગ્યુલરાઇઝ હમારે ક્લાસ ઓનર્સ કો, ઉસમે 1% ઉન્હોને રખા હૈ કે ઉનકો પ્રોફિટ દેના પડેગા. અભી હમારા પૂછના ઉનસે યે હૈ કે હમ 18% GST ભરતે હૈ, ફિર પ્રોફેશનલ ટેક્સ ભરતે હૈ, ઓર ઉસકે બાદ ભી હમ ઇન્કમ ટેક્સ ભી ભરતે હૈ, ઉસકે બાદ યે 1% કિસ લિયે લિયા જા રહા હૈ. ઉન્હોને બોલા હૈ કે યે 1% ટીચર્સ સ્કૂલ ટીચર્સ ડેવલપમેન્ટ પ્રોગ્રામ કે લિયે લે રહે હૈ, લેકિન ઉસકે લિયે હમ હમે ટેક્સ દેને કી ક્યા જરૂરત હૈ? યાની હમકો ટેક્સ ક્યું? સ્કૂલ ઓર ટીચર્સ કે ડેવલપમેન્ટ કે લિયે યાની હમકો ટેક્સ કિયા જા રહા હૈ, તો યે હમકો બરોબર નહીં લગ રહા હૈ. ઓર દૂસરા ઉન્હોને પેનલ્ટી રખા હૈ સર, પેનલ્ટી ઇન ધ સેન્સ કી વો હમકો 10 લાખ કા પેનલ્ટી હૈ, ફિર હમારે પર સીઝ એન્ડ રેડ કર સકતે હૈ, હમકો બ્લેકલિસ્ટ કરી સકતે હૈ, તો યે અનએક્સેપ્ટેબલ હૈ, ક્યુંકિ હમ હમ કોઈ એસા બ્લેક કા કોઈ કામ નહીં કર રહે હૈ. હમ બચ્ચો કો પઢા રહે હૈ, ઉનકો હેલ્પ કર રહે હૈ કે ઉનકા પર્સન્ટેજ બઢે, ઓર હમ ઇસકે સખ્ત ખિલાફ હૈ. દિસ ઇઝ સુજીત સર ફ્રોમ મીરા રોડ. આઈ રન અ ક્લાસીસ, સ્મોલ ક્લાસીસ ઇન મીરા રોડ એક્સિલન્ટ ટોપર્સ એકેડમી. હમ જૈસે છોટે ક્લાસ ઓનર્સ કે લિયે યે ડિફિકલ્ટ હૈ, ઓર ઇસમેં મેરા માનના એસા કે હમ લોગો કો લિયા હી નહીં ગયા હૈ. ઇસ રિપ્રેઝન્ટેશન મેં હમારે ક્લાસીસ કોચિંગ ઇન્ડસ્ટ્રીઝ કે લોગો કો ઉન્હોને દેખા હી નહીં હૈ. યસ. એન્ડ દેન સેકન્ડલી મેં આઉંગા કે ફી સ્ટ્રક્ચર પે, કે આપકા કહેના હૈ કે ફી સ્ટ્રક્ચર બહોત ઝ્યાદા હૈ, બટ એક સ્મોલ ક્લાસીસ ઓનર કે નાતે દેખા જાય તો ફીસ જો હૈ એઝ પર કોમ્પિટિશન્સ કમ હોતી હી હૈ, એન્ડ હમારે ઓર ભી એક્સપેન્સિસ વગેરા ભી હોતે હૈ. એન્ડ એઝ પર માય નોલેજ આર્ટિકલ 19(1)(g) કે હિસાબ સે એવરી ઇન લાઇક કંપની, પ્રાઇવેટ કંપની કેન હેવ દેર ઓન રૂલ્સ એન્ડ રેગ્યુલેશન્સ. સો મેરે હિસાબ સે જો ડ્રાફ્ટ હૈ કહીં ના કહીં છોટે ક્લાસ ઓનર્સ કે લિયે બહોત પ્રોબ્લેમ ક્રિએટ કરેગા. હેલો, મેરા નામ જેનેટ ફર્નાન્ડિસ હૈ, ઓર મેં હોમ ટ્યુશન્સ લેતી હું. हमारी जो समस्या है ये जो ड्राफ्ट बना हुआ है कि जिसमें 5 बच्चे से अधिक हम जब बच्चे को लेते हैं ट्यूशन्स के लिए तो उसमें कहा गया है कि ये क्लासेस के दायरे में आता है, लेकिन अब हम तो एक महिला है, एक गृहिणी है, और हम चाहते हैं कि हमारे पतियों को हम आर्थिक मदद इस तरीके से करें कि दोनों का साथ में बाहर निकले. हमारे पर घर की जिम्मेदारी होती है तो हम दोनों जिम्मेदारियों को बांट लेते हैं, लेकिन इस ड्राफ्ट की वजह से अब ऐसा हो रहा है कि ये कह रहे हैं 5 बच्चों से अधिक जो आ रहे हैं आप उसे कमर्शलाइज कीजिए. अब कमर्शलाइज करने के लिए इसके लिए हमें सबसे पहले पुलिस स्टेशन में जाना होगा, NOC निकालनी होगी. तो जब हम NOC निकालते हैं तो ये ऑलरेडी एक कमर्शलाइज इंस्टीट्यूट की तरह उस दायरे में आ जाता है, और अगर मेरा 6th बच्चा भी जुड़ जाता है या उससे ज़्यादा भी हो जाता है तो ये क्लासेस के नाम से माना जाएगा. फीस भी हमारी उतनी नहीं होगी, तो जितना मुझे इनकम मिलेगा इन बच्चों से जो थोड़े बहुत अफोर्ड कर सकते हैं, जो ज़्यादा फीस नहीं दे पाते हैं, तो हम होम ट्यूशन्स लेते हैं, तो ये बच्चों से हमको जो इनकम मिलेगा उससे हमारा घर चलेगा. मैं एकता दास, एकता क्लासेस से भाईंदर में है. मैं जो गवर्नमेंट ने जो बिल लाया है उस पर मैं एडवर्टीजमेंट के क्लॉज पे बोलना चाहूँगी कि एडवर्टीजमेंट क्लास ओनर्स नहीं कर सकते, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि हम पूरा साल मेहनत करते हैं बच्चों पे, बच्चों को इतना अच्छा परसेंटेज ला के देते हैं, और उस पर भी अगर हम वो बता नहीं सके तो कुछ मतलब ही नहीं है, हमारा मेहनत तो पूरी वेस्ट जाएगी. तो उससे बेटर है हम चाहे तो उसे उन्हें बताए, को ये सारी चीज़ें बताए, तभी हमें भी बेनिफिट मिलेगा, बच्चों को भी बेनिफिट मिलेगा. नेक्स्ट पॉइंट मैं ये बोलना चाह रही हूँ कि ये जो है बिल वो सिर्फ 10th स्टैंडर्ड 12th स्टैंडर्ड को इंक्लूड करता है, बाकी जो CA है, CS लेवल है और इंटर्न्स वाले हैं उन पर तो ये लागू होता ही नहीं है. तो आई वॉन्ट कि सब पर ये लागू हो, सब पर सबको इक्वल अथॉरिटी मिले इधर स्टे करने के लिए. मेरा नाम लदिका रुके है, मैं कमिटी मेंबर हूँ ऑफ फोरम फॉर एजुकेशनल रिफॉर्म्स इन इंडिया
मैं प्रेसिडेंट हूँ सम्यक फाउंडेशन की एंड ऑल्सो मैं जॉइंट सेक्रेटरी ऑफ महाराष्ट्र क्लास ओनर्स एसोसिएशन की. इस बिल में ऐसा लग रहा है कि ये कोचिंग क्लासेस के ऊपर है, रेगुलेट हो जाएगा और मेरे प्यारे बच्चे और पेरेंट्स के फेवर में होगा. इस बिल को तो कोचिंग क्लासेस बिल को ऐसा देख के लग रहा है, लेकिन इसमें इतने सारे लूपहोल्स हैं कि ऐसा दिख रहा है कि लाइसेंस राज इंस्पेक्टर आ जाएगा, क्योंकि आपको हर जगह पे उनका रिटर्न अप्रूवल लेना है. कहीं पे भी उन लोग ने मेंशन नहीं किया है कि कितना पेनल्टी चार्ज करेंगे, कोई अमाउंट फिक्स नहीं है. हर चीज़ के लिए गवर्नमेंट के पास जाओ, अप्रूवल लेना होगा आपको. तो और एक और चीज़ उन्होंने ये भी कहा है कि जो कमिटी फिक्स होगी वो कमिटी सिर्फ आपका जो जो भी निर्णय देगी, आपके ऊपर इनजस्टिस हुआ है आप उनके पास जाइए, जो भी निर्णय देगी वो फाइनल होगा और आप अपील नहीं कर सकते हाईकोर्ट में. तो ये तो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन हमें अधिकार देता है कि हम हाईकोर्ट में जा सकते हैं. ये बिल दिखता तो ऐसा है कि कोचिंग क्लासेस के अगेंस्ट है और बच्चों के फेवर में है, बट अगर ये बिल आता है तो छोटे क्लास ओनर्स वाइप ऑफ हो जाएंगे, 50% के आसपास क्लास ओनर्स वाइप ऑफ हो जाएंगे और सिर्फ कॉर्पोरेट कोचिंग क्लासेस ही रहेंगे, जिसकी वजह से पेरेंट्स को मजबूर होकर उनके पास ही भेजना पड़ेगा, क्योंकि छोटे क्लास ओनर्स है ही नहीं जो कि कम फीस चार्ज कर रहे हैं, बड़े क्लास ओनर्स के पास ही जाना पड़ेगा. इसमें इतने सारे लूपहोल्स दिख रहे हैं. इसमें दो पॉइंट्स अच्छे दिए इन्होंने. ये एक मेंशन किया है कि स्कूल्स और क्लासेस का टाइप्स पे उन लोग नियंत्रण ला रहे हैं. उन्होंने कहा है कि ये स्कूल की मान्यता रद्द कर देंगे और जो भी बच्चे होंगे उनको तुरंत ही ओपन स्कूल में ट्रांसफ़र कर देंगे. तो ये जो मान्यता रद्द करने की जो इन लोग ने इम्पॉर्टेंट क्लॉज लाया है, इस पर एक फ़ायदा ये होगा कि बहुत सारे पेरेंट्स कंप्लेन करते हैं कि बच्चों को ज़बरदस्ती हमें उनके क्लासेस में भेजना पड़ता है, उनके होम ट्यूशंस के लिए घर पे भेजना पड़ता है. ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि ओरल्स के मार्क्स की वजह से बच्चों पे पेरेंट्स पे प्रेशर आता है उनके पास ही भेजने के लिए, या घर पे पढ़ाना चाहते हैं तो भी बच्चे को घर पे नहीं पढ़ा सकते क्योंकि उनके पास भेजना है 20 मार्क्स का ओरल है. ये पॉइंट उन्होंने कवर किया है, वो बहुत ही अच्छा है इस पॉइंट को कवर कर. और उन्होंने कहा है कि अपॉइंट करो एक काउंसलर को, तो ये तो बहुत ही अच्छा पॉइंट है, क्योंकि बच्चों पे आजकल बहुत प्रेशर आ रहा है डायरेक्टली इनडायरेक्टली, तो ये पॉइंट काफ़ी अच्छा उजागर हो रहा है. लेकिन इसके थ्रू एक और पॉइंट है इंटीग्रेटेड के ऊपर. इंटीग्रेटेड में इसमें कहा गया कि जो क्लासेस आप एक्चुअली जो गवर्नमेंट ने एक चश्मा लगाकर जो बात की है कि बहुत बड़ा फीस चार्ज करती है, एग्जॉर्बिटेंट फीस चार्ज करती है 5 लाख रुपए का, तो ये कौन सी क्लासेस करती है जो इंटीग्रेटेड होती है? इंटीग्रेटेड मतलब स्कूल्स सॉरी कॉलेजेस और क्लासेस का एक ही जगह पे चलाना, दैट इज़ इंटीग्रेटेड. लेकिन इस एक्ट में ऐसा लग रहा है कि इंटीग्रेटेड कैंसिल होएगा ऐसा लग रहा है. लेकिन उन लोग ने जो पॉइंट लिया है कि 90 डेज में आपके पास शिफ्ट करने का, अगर आपको पकड़े गए आप इंटीग्रेटेड में तो 90 डेज में आपको दिया जाएगा टाइम शिफ्ट करने के लिए अपनी जगह. तो आप बाजू की बिल्डिंग में भी आप लेके क्लास चला रहे, बच्चों को बोल दोगे 4 घंटे आपको कॉलेज चलाना है, कॉलेज में बैठना है और 4 घंटे आपको क्लासेस में बैठना है, तो ये पर्पज सर्व नहीं कर रहा है. सरकार ट्यूशन क्लासेस माटे कायदो लावे ए सारी बात छे, पण आ कायदामां तमाम प्रकारना क्लासेसोनो समावेश होवो जोईए अने कायदो बन्या बाद एनो कड़क अमल थवो जोईए.